प्रश्न एक, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस किस दिन मनाया जाता है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन ए 8 मई को। प्रश्न दो, कोरोना वायरस के नए वायरस को आधिकारिक रूप से क्या नाम दिया गया? इसका उत्तर होगा ऑप्शन ए 2019 NCOV। प्रश्न तीन, किसने कोरोना वायरस को अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया? उत्तर होगा ऑप्शन डी WHO ने। प्रश्न चार, अमेरिका की किस कंपनी ने एजुकेशनल कोरोना वायरस वेबसाइट लॉन्च की? उत्तर होगा ऑप्शन डी गूगल ने। प्रश्न पाँच, किस देश में कोरोना वायरस से निपटने के लिए मात्र 10 दिनों में 10,000 बेड वाला अस्पताल शुरू किया? उत्तर होगा ऑप्शन ए चीन। प्रश्न छः, यूनाइटेड किंगडम ने कोरोना वायरस वैक्सीन के निर्माण के लिए कितने मिलियन पाउंड का योगदान दिया? उत्तर होगा ऑप्शन सी 20 मिलियन पाउंड।